Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum, my dear students. Welcome in today's topic. It is the lecture for class 12, subject sociology. Our topic today will be struggle for equality of women. And let us discuss briefly our topic, struggle for equality of women. My dear students, जैसे कि हमें मालूम ही है कि जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है, जेंडर इनइक्वालिटी है, इट इज़ प्रिवेलेंट इन वेस्टर्न एज वेल एज इन एशियन सोसाइटीज. द मेजर इशू इज इन दिस थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज, दैट इज एशियन कंट्रीज, वेयर देयर हैज बीन द डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट द वुमन इन social sector, religious sector, educational sector, still many more. Let us discuss. Nowhere in the history of humanity men and women were treated alike and assigned statuses alike. जैसे कि हमें मालूम है प्यारे बच्चों कि history में हम अगर नजर दौड़ाएंगे तो हमें कहीं नहीं दिखेगा कि वुमेन हैड बीन एट पार विद द मैन. उनकी जो हैसियत, उनकी जो उनका जो स्टेटस है वो मैन के बराबर है, ये कहीं नहीं देखा गया है. देर हैज़ बीन सम सोशल डिसेबिलिटीज, देर हैज़ बीन सम प्रॉब्लम्स विद द वुमेन वुमेन डिस्पोजिशन इन एवरी सोसाइटी इन वन फॉर्म और द अदर. वुमेन हैव नॉट बीन एबल टू लीड अ लाइफ एग्जैक्टली on par with men in spite of their urge for equality. The history is replete, replete means full, history is replete with the struggles women had to undergo. Jaise ki hame maloom hai, ya maine mention nahi kiya, there has been feminist movement in European societies, then the rational ideas came which spread over to Asian countries, to the African countries, where women and the other reformers stood up against the injustices which has been perpetrated to the women. There has been lot of changes in the status of women since then. तो धीरे धीरे laws भी बनाए गए, लेजिस्लेशन भी बनाए गए, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन्स भी रखे गए, एजुकेशनल सेक्टर में रिफॉर्म्स किए गए, एम्प्लॉयमेंट सेक्टर में रिफॉर्म्स किए गए, और बहुत सारी चेंजेस लाई गई जिससे कि स्टेट्स ऑफ वुमेन्स बेहतर हुई. बिकॉज ऑफ द ओबियस बायोलॉजिकल एंड फिजिकल डिफरेंसेस बिटवीन मैन एंड वुमेन, जेंडर इन इक्वालिटी इज ऑफन ट्रीटेड एज नेचुरल. जैसे कि हमें पता है कि देयर हैज बीन फिजिकल एंड बायोलॉजिकल डिफरेंस, देन मैन टेक दिस एज दिस कैन बी द रीजन फॉर देयर जेंडर इन इक्वालिटी, एंड दैट वुमेन इज ऑफन बीइंग ट्रीटेड एज वीकर सेक्स इन द सोसाइटी. हाउएवर, despite appearances, scholars have shown that inequalities between men and women are social rather than natural. और scholars ने दिखाया कि जो ये हमारा stereotype दिमाग में है, कि एक जहन बनाया गया है कि women are weaker and they are subject to the second position to the men. They showed that this thing is social, ये हमने बनाई है खुद, rather than natural. For example, there are no biological reasons that can explain why so few women are found in positions of public power, employment, to educational sector. There is nothing biological about the inequalities that mark the relations between men and women. Thus, gender is also a form of social equality. जो gender इन जो gender है, यानी male and female है, ये भी एक form की social inequality है, social injustice है. Because both the
sexes, that is men and women, they are not treated at par. That is, women are not treated at par with the men. They are being subjected to the social, religious, economic disabilities. The woman question arose in modern India as part of the 19th century middle class social reform movement. हिंदुस्तान में ये क्वेश्चन कब उठा? जब 19th centuries में कुछ मिडिल क्लास और अपर क्लास जो वेस्टर्न थॉट के पढ़े लिखे थे, उन्होंने एक मुहिम, एक प्रोसेस, एक मोमेंट शुरू की हिंदुस्तान में, क्योंकि हिंदुस्तान में ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अन्याय और ना ज़्यादा ना इंसाफ जो है, इनजस्टिस जो था वो मैंने से हो रहा था. कहाँ पे? हिंदुस्तान में. जैसे सती का मसला बड़ा था, जो वुमेन है अगर उसका मर्द, उसका खावंद मर जाए तो उसको जलना पड़ता था जिंदा उसी लाश के साथ. दूसरा जो मसला था चाइल्ड मैरिज का हिंदुस्तान में, चाइल्ड सेक्रीफाइसेस, ह्यूमन सेक्रीफाइसेस, यानी लोगों को जिंदा मारा जाता था, बलिदान देना पड़ता था. और उसके बाद वुमेन के साथ डोमेस्टिक वायलेंस का मसला, और विडो का मामला, जो विडो हुई उसको रिमैरिज करने का, यानी दूसरी मैरिज करने का कोई हक नहीं था, और डाउरी का मसला हिंदुस्तान में. ये दुनिया में हर कहीं है मगर हिंदुस्तान में, यानी एशियन ममालिक में ज़्यादातर पाया जाता है. और ये मसले थे, तो इनके खिलाफ ये उठे ये सोशल रिफॉर्मर्स. दे आर ऑफन टर्मड एज मिडिल क्लास रिफॉर्म मोमेंट्स बिकॉज मनी ऑफ दीज रिफॉर्मर्स वर फ्रॉम द न्यूली इमर्जिंग वेस्टर्न एजुकेटेड इंडियन मिडिल क्लास. तो दे वर ऑफन एट वंस इंस्पायर्ड बाय द डेमोक्रेटिक आइडियल्स ऑफ द मॉडर्न वेस्ट एंड बाय डीप प्राइड इन देयर ओन डेमोक्रेटिक ट्रेडिशंस ऑफ द पास्ट. देन मनी Foresighted persons worked for women's rights in India. ये उठे और औरतों के लिए जुदजहद किया. The anti-सती campaign, मैंने सती आपको बोला क्या मसला था, एक विडो को जिंदा जलना पड़ता था अपने खावन के साथ, मरे हुए खावन के साथ. The anti-सती campaign led by Raja Ram Mohan Roy in Bengal. The widow remarriage movement in the Bombay presidency by Ranade. From Jyoti Ba Phule's simultaneous attack on caste and gender oppression, and from the social reform movement by Sir Syed Ahmad Khan. ये जो मैंने कुछ नाम लिए, इन्होंने बहुत struggle किया है women की position के लिए. राजा राम मोहन राय attempts to reform society, religion and status of women can be taken as the starting point of 19th century social reform in Bengal. जो बंगाल में स्ट्रगल किया वुमेन के लिए और रिफॉर्म्स के लिए राजा राम मोहन राय है, वो बेमिसाल है. ए डिकेड बिफोर एस्टैब्लिशिंग, उसने एक समाज भी, एक अदारा भी कायम किया जिसका नाम था ब्राह्मो समाज. ये उसने 1828 में कायम किया था. उससे पहले, उसने 10 साल पहले ही एक अंडरटुक किया कंपेन अगेंस्ट द सती, विच वॉज द फर्स्ट वुमेन इशू टू रिसीव पब्लिक अटेंशन. ये उसने बहुत उजागर किया ये मसला. तो द डिप्लोरेबल एंड अनजस्ट ट्रीटमेंट ऑफ हिंदू अपर कास्ट विडोज वॉज अ मेजर इशू टेकन बाय द सोशल रिफॉर्मर्स, एस्पेशली बाय रनाडे. फिर रनाडे ने एक मसला उठाया, कास्ट विडोज के बारे में उठाया, क्योंकि जो अगर विडो हुई तो उसकी मैरिज नहीं हो पाती थी, दूसरी मैरिज, तो उसको ऐसे ही रहना पड़ता. तो रनाडे एक सोशल रिफॉर्मर था, उसने इसके खिलाफ लड़ा. वाइल रनाडे एंड राजा राम मोहन राय बिलोंग टू द अपर क्लास, और हम मिडिल क्लास कहेंगे सोशल रिफॉर्मर्स, बट ज्योतिबा फुले जो और एक था, केम फ्रॉम ए सोशली एक्सक्लूडेड कास्ट एंड हिज अटैक वॉज डायरेक्टेड अगेंस्ट बोथ कास्ट एंड जेंडर डिस्क्रिमिनेशन. ये एक्सक्लूडेड कास्ट का था, तो उसने कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ भी लड़ा और जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ भी लड़ा, यानी औरतों के लिए भी लड़ा. उसने एक समाज कायम किया जिसका नाम था सत्याशोधक समाज, और इसका ये एम्फेसिस था, ट्रुथ सीकिंग था,
कि सच्चाई क्या है। जो भी सती वुमेन डिस्क्रिमिनेशन है ये तो सच्चाइयाँ नहीं है। तो उसने सच्चाई के लिए लड़ा। देन वॉज सर सैयद अहमद खान हु स्ट्रगल्ड टू रिफॉर्म मुस्लिम सोसाइटी इन इंडिया। ही वॉन्टेड गर्ल्स टू बी एजुकेटेड बट विद द प्रेसिडेंट्स ऑफ दियर होम्स लाइक दयानंद सरस्वती। दयानंद सरस्वती भी एक रिफॉर्मर था। उसने एक समाज कायम किया आर्य समाज जो रिफॉर्मर्स मोमेंट था। ही स्टूड फॉर वुमेन्स एजुकेशन। दयानंद सरस्वती के जैसे तो इस सर सैयद अहमद खान साहब ने भी वुमेन एजुकेशन पे ध्यान दिया। देयर आर मैनी एग्जाम्पल्स ऑफ स्ट्रगलर्स विच ब्रॉट चेंजेस इन द पोजिशन ऑफ वुमेन and many laws and legislation were passed to end women disability. इसकी इस जो struggle जो हमने history struggles की पढ़ी तो हमने जो efforts पढ़े जो किए थे social reformers ने इन्होंने fruits भी ये fruitful हुए और उसके बाद बहुत सारे laws कानून legislations acts भी बनाए गए कानून बनाए गए जो जिनमें stringent और ख़तरनाक क्लाजेस रखे गए इन इस वुमेन इनजस्टिस के खिलाफ। तो वो लेजिस्लेशन एंड लाज हम इंशाल्लाह कल वाले टॉपिक में पढ़ेंगे। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।